यशायाह भविशवक्ता की पुस्तक अध्याय तेईस यशायाह अध्याय तेईस सोर के विशय वचन हे तर्शिष के जहाजो हाई हाई करो क्योंकि वह उजड़ गया वहाँ न तो कोई घर और न कोई प्रविश्च का स्थान है यह बात उनको कित्यों के देश में से ब्योपारियों ने धन से भर दिया है चुप रहो और शिहोर का अन्न और नील नदी के पास की उपज महासागर के मार्ग से उसको मिलती थी क्योंकि वह और जातियों के लिए ब्योपार का स्थान है हे सिदोन लज्जित हो क्योंकि समुद्र ने अर्थात समुद्र के दुढ़स्थान ने यह कहा है कि मैंने न तो कभी जन्माने की पिड़ा जानी और न बालक को जन्म दिया और न बेटों को पाला और न बेटियों को पोसा है जब सोर का सू समाचार मिस्ट में पहुँचे तब वे सुनकर संकट में पढ़ेगे हे समुद्र के तीर के रहने वालो हाय हाय करो पार होकर तरशिश को जाओ क्या यह तुम्हारी प्रसनाता से भरी हुई नगरी है जो प्राचिनकाल से बसी थी उसी के पाव उसे बसने को दूर ले जाते थे सोर जो राजाओं को गद्दी पर बैढ़ाती थी जिसके ब्योपारी हकीम होए थे और जिनके महाजन पुथवी पर भरतने प्रतिश्टित थे उनके विरुद्ध किसने ऐसी युक्ति की है सेनाओ के यहवा ही ने ऐसी युक्ति की है कि समस्त गवरों के घमंड को तुच्छ कर दे और पुथवी के प्रतिश्टों का अपमान करवाए हे तर्शिष के निवासियों नील नदी की नाई अपने देश में फैल जाओ क्योंकि अब कुछ बंधन नहीं रहा हे भष्ट की हुई कुमारी तू फिर प्रसन होने की नहीं उठ पार होकर कित्यों के पास चा परंतु वहां भी तुझे चैन न मिलेगा कस्तियों के देश को देखो वह जाती अब न रही अशुर ने उस देश को जंगली जंतू का स्थान ठहराया उन्होंने अपने गुम्मट उठाए और राजभनों को ढ़ा दिया और उसको खंडहर कर दिया हे तर्शिश के जहाजो हाई हाई करो क्योंकि तुम्हारा दुढ़स्थान उजड़ गया है उस समय एक राजा के दिनों के अनुसार सत्तर वर्ष तक सोर बिस्रा हुआ रहेगा और सत्तर वर्ष के बीटने पर सोर वेशा के नाई गीत गाने लगेगा हे बिस्री हुई वेशा विना लेकर नगर में गूम भली भाती बजा बहुत गीत का जिससे लोग फिर तुझे याद करे और सत्तर वर्ष के बीटने पर यहवा सोर की सुधी लेगा और वहां फिर चिनाले की कमाई पर मन लगाकर धरती भरके सब राज्यों के संग चिनाल करेगी और उसके बेवपार की प्राप्ति और उसके चिनाल की कमाई यहवा के लिए पवितर ठेरेगी वहाँ ने भंडार में रखी जाएगी ने संचे की जाएगी क्योंकि उसके ब्युपार की प्राप्ति उन्हें के काम में आएगी जो यहवा के सामने रहा करेंगे कि उनको पूरा भोजन और चमकिला वस्तर मिलें